गांव का छोटा सा आंगन। दिन भर की गर्मी अब भी दीवार और मिट्टी से निकल रही है। रवि शाम होते ही चारपाई खोलकर नीम के पेड़ के नीचे बिछा रहा है। उफ, आज तो धरती भी तवा लग रही है। बस चारपाई यहीं ठीक रहेगी, नीम के नीचे। दिन भर घर के अंदर बैठना मुश्किल था। बाहर कम से कम हवा तो चलने लगेगी। रवि, चारपाई सीधी बिछा ले बेटा, वरना रात को कमर दुख जाएगी। हाँ माँ, देख लो, इस बार ठीक लगा रहा हूँ। अच्छा है। और चादर भी रख ले, रात को हवा थोड़ी तेज हो जाती है। अभी तो हवा का नाम भी नहीं है। पहले ये पसीना रुक जाए, फिर चादर भी रख लूंगा। गर्मी जितनी तेज होती है ना, शाम की ठंडक उतनी ही प्यारी लगती है। थोड़ा सब्र कर। मैं तो बस उसी पल का इंतजार कर रहा हूँ जब हवा चले और सांस आराम से आए। रवि चारपाई पर हाथ फेर कर उसकी रस्सी ठीक करता है। आंगन में शाम धीरे धीरे उतर रही है। माँ, देखो ना, सूरज अब धीरे धीरे नीचे जा रहा है। लगता है आज शाम सुंदर होगी। हाँ, और जब आसमान रंग बदलता है ना, तब गांव और भी शांत लगता है। तभी तो मुझे आंगन में बैठना सबसे अच्छा लगता है। घर छोटा लगे, पर आसमान बहुत बड़ा लगता है। सूरज धीरे धीरे ढलता है। आसमान पहले नारंगी, फिर हल्का जामुनी और फिर नीला सा होने लगता है। रवि चुपचाप उस बदलते रंग को देखता है। वाह, अभी थोड़ी देर पहले सब कुछ सोने जैसा लग रहा था, और अब देखो, आसमान नीला हो रहा है। शाम का यही तो सुख है बेटा। दिन का शोर धीमा पड़ता है और मन भी थोड़ा ठंडा हो जाता है। दादी, क्या आप रोज इतने ध्यान से आसमान देखती हो? रोज नहीं, पर जब दिल बेचैन हो तब आसमान देख लो। रंग बदलते देखकर याद आता है कि हर चीज बदलती है। मतलब गर्मी भी बदल जाएगी? हाँ, गर्मी भी और थकान भी। बस थोड़ा इंतजार करना पड़ता है। अच्छा, इसलिए आप कभी गर्मी में गुस्सा नहीं करती? गुस्सा करने से हवा जल्दी नहीं चलती बेटा। सब्र करने से दिल हल्का जरूर हो जाता है। ये बात अच्छी है। मैं भी कोशिश करूंगा कि कम शिकायत करूं। शिकायत करना बुरा नहीं, पर सुकून को पहचानना और भी जरूरी है। छोटी सी ठंडक भी नेमत होती है। पेड़ के पत्ते अब हल्की सी खनक के साथ हिलने लगते हैं। शाम सचमुच रात की ठंडक लेकर आ रही है। दादी, लगता है हवा आ रही है। अभी गाल पर हल्का सा ठंडा ठंडा लगा। हाँ, बस यही पल दिन भर की गर्मी का इनाम होता है। रवि हाथ का पंखा जलता है, फिर रुककर चलती हवा को महसूस करता है। उसके चेहरे पर धीरे से मुस्कान आ जाती है। पहले लग रहा था कि बिना पंखे के रहा ही नहीं जाएगा। अब देखो, हवा खुद चल रही है। इसीलिए कहते हैं, शाम को गांव का आंगन किसी दवा से कम नहीं होता। सच, अब सांस लेना भी आसान लग रहा है। दिन भर सीने पर बोझ सा था। पसीना पोंछ ले बेटा, वरना ठंडी हवा लगेगी तो सर्दी सी महसूस होगी। हाँ, ये लो, अब थोड़ा ठीक लग रहा है। और पंखा भी धीरे चलूंगा। भैया, मुझे भी चारपाई पर बैठना है। नीचे मिट्टी अभी भी गर्म लग रही है। आजा, इधर कोने में बैठ जा, पर ज्यादा उछलना मत, वरना चारपाई हिलने लगेगी। मैं नहीं उछलूंगी, मैं भी हवा खाऊंगी। कितनी अच्छी लग रही है। अभी थोड़ी देर पहले तुम रो रही थी कि गर्मी है, गर्मी है। तो थी ना, पर अब नहीं है। अब तो मजा आ रहा है। देखा, थोड़ा सब्र रखो तो मौसम भी दोस्त बन जाता है। माँ, मुझे लगता है दिन की सबसे अच्छी चीज शाम ही होती है, जब आदमी समझता है कि सुकून कितना कीमती है। बिल्कुल, जो दिन भर की तपिश झेलता है, वही ठंडी हवा की असली कदर समझता है। रवि पंखा एक तरफ रख देता है। अब हवा का हल्का झोंका ही उसके लिए काफी है। दादी मिट्टी के घड़े से ठंडा पानी लाती हैं। हवा, शाम का सन्नाटा और घड़े का पानी मिलकर पूरे आंगन को सुकून से भर देते हैं। लो रवि, पहले तुम पानी पी लो। दिन भर से गर्मी झेल रहे थे। दादी, लोटा पकड़ते ही ठंडक हाथ तक आ गई। घड़े का पानी सच में सबसे अच्छा होता है। क्योंकि इसमें मिट्टी की महक भी होती है और घर का प्यार भी। आह, कितना ठंडा और मीठा लग रहा है, जैसे अंदर की सारी गर्मी धुल गई हो। धीरे पियो बेटा, पर हाँ, सुकून से पियो। ऐसे पानी का मजा जल्दी में नहीं आता। सही कह रही हो माँ। जब हवा चल रही हो, चारपाई हो और घड़े का पानी हो, तो और क्या चाहिए। मुझे भी दो ना, मुझे भी थोड़ा सा। हाँ हाँ, सबको मिलेगा।
ठंडक बांटने से कम नहीं होती। दादी आज समझ आया, दिन चाहे कितना भी गर्म हो, शाम अपना सुकून ले ही आती है। और इसी में सीख है बेटा, मुश्किल वक्त लंबा लग सकता है पर रहता हमेशा नहीं। सब्र रखो, राहत आती है। तो मतलब गर्मी ने ही मुझे ठंडक की कीमत समझाई। बिल्कुल, जो तकलीफ को समझता है वही छोटी खुशी को दिल से महसूस करता है। रवि लंबी सांस लेता है। ठंडी हवा उसके चेहरे को छूकर गुजरती है और उसका मन पूरी तरह शांत हो जाता है। आज रात बहुत अच्छी लगेगी, मैं इस सुकून को याद रखूंगा। याद रखना बेटा, जिंदगी में जब भी गर्मी जैसी मुश्किल आए, शाम की ठंडक जरूर आएगी। हाँ, और तब मैं घबराऊंगा नहीं, बस इंतजार करूंगा और छोटी खुशियों को पहचानूंगा। आंगन में सब चुपचाप बैठकर रात की ठंडक महसूस करते हैं। ऊपर नीला आसमान गहरा हो चुका है और रवि के चेहरे पर सुकून भरी मुस्कान टिक जाती है।